हिचकी जब आती है तो कम वक्त रुकने का नाम नहीं लेती। कई बार इतनी परेशानी होती है, न तो वो कोई ऐसी बीमारी है कि आदमी बिस्तर पे पड़ा रहे, न ही ऐसी कोई बीमारी है कि ये आदमी को चैन लेने देती है। तो जो आदमी बेचैन है, बेचैनी की स्थिति में यदि आप अकर करा के एक फूल को मुंह में चबा करके थोड़ी देर के लिए रखें, आप देखेंगे 2-4 मिनट में ही आपको हिचकी से तुरंत लाभ हो जाएगा। और यदि आपको बहुत पुरानी हिचकी की बीमारी है, ऐसी स्थिति में इस अकरकरे के फूल को या दूसरी जो अकरकरा की प्रजाति है उसकी जड़ को बारीकी से पीस करके अच्छी तरह से पाउडर करके आप रख लें और लगभग आधे ग्राम की मात्रा में शहद मिला करके आप नियमित रूप से दिन में 2-3 बार जो हिचकी से पीड़ित व्यक्ति है, हिचकी से पीड़ित जो रोगी है, उसको आप पिला दें। उससे आप देखेंगे कि हिचकी से सदा के लिए मुक्ति मिल जाएगी और उसको उस औषधि से दूसरे भी लाभ मिलेंगे। हिचकी की वजह से जो मांसपेशियां खींचती हैं, जो जोर पड़ता है लंग्स पर और जोर पड़ता है शरीर के दूसरे अंगों पर, उसमें भी उससे लाभ होता है।